हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू यू एन आई स्टडी चैनल। सो फ्रेंड्स, आज हम मॉर्स कोड सीखने वाले हैं। स्टार्ट करने से पहले मॉर्स कोड के बारे में कुछ बातें जान लीजिएगा। सैमुअल मॉर्स ने मॉर्स कोड को डिस्कवर किया था। मॉर्स कोड को स्पाई लैंग्वेज भी बोला जाता है। मॉर्स कोड डॉट एंड डैशेस को मिला के यूज किया जाता था टू एनकोड और डिकोड मैसेजेस। मॉर्स कोड को आर्मी एंड नेवी में यूज किया जाता था सीक्रेट मैसेजेस सेंड करने के लिए। अगर कभी हम किसी मुसीबत में फंस गए तो मॉर्स कोड को हम एसओएस मैसेज सेंड करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। पहले मैं आपको मॉर्स कोड गेम्स ऐप के थ्रू कुछ वर्ड डिकोड करके बताती हूँ।